अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त उस्मान और आप देख रहे हैं रुशान मूवीज़। दोस्तों आज मैंने जो है ना सोचा क्यों ना आप लोगों के साथ इस्लामाबाद पाकिस्तान का वेदर शेयर किया जाए। तो चारों तरफ बादलों की वजह छाई हुई है। आप फील कर सकते हैं कि हवा कितनी तेज़ है माशाल्लाह से। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सुबह अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत प्यारा मौसम है। आप लोगों को मैं लाइव दिखा रहा हूँ माशाल्लाह, आप देख सकते हैं रोशन सच से आप लाइव मज़ारे मनाज़िर देख रहे हैं। और अभी थोड़ी ही देर में मैं जो है ना आपको आपके बादल गरज रहे हैं, चमक रही है और हवा चल रही है। इसके साथ साथ जो है ना बारिश के इम्कानात 100% है। अभी थोड़ी देर पहले बारिश हुई तो है, लेकिन वैसी बारिश नहीं हुई जैसे हम सोच रहे थे, चाह रहे थे। लेकिन अल्लाह पाक जो बेहतर करे, जो है ना अभी कुछ देर में मैं आपको जो है ना पैरट्स की कॉलोनी का विज़िट कराऊंगा और बताऊंगा कि मेरे पैरट्स आज कितने खुश हैं, हैप्पी हैं, क्योंकि काफ़ी दिनों के बाद इस तरह का अच्छा देखने को मिला है हमें और इंजॉय करने का मौका मिला है हमें भी, बर्ड्स को भी। ठीक है, क्योंकि ये ईद के दिन होते हैं हमारे लिए जो है गर्मियों में, जून जुलाई में जो है मई जून जुलाई में जो है ईद में ठंडी हवाएं, बारिश का होना और कॉलोनी के अंदर लेके जाऊंगा और आपको जी फ्रेंड, तो देख सकते हैं कि अभी हम कॉलोनी के अंदर जाएंगे और मैं आपको कॉलोनी का विज़िट कराऊंगा। ये आप देख सकते हैं कि मैंने गर्मियों से बचने के लिए जो है ना एग्जॉस्ट फैन लगाया हुआ है, उसका मुंह अंदर की तरफ किया हुआ है ताकि यहाँ से जो आने वाली हवा है ना वो ये एग्जॉस्ट फैन खींचे और वहाँ से बाहर निकाल दे। तो ये सिस्टम मैंने थोड़ा कुछ बर्ड्स के लिए किया हुआ है और ये भी मैं आपको कॉलोनी के अंदर लेके जा रहा हूँ। तो ये हम अभी कॉलोनी के अंदर आ गए हैं और आप ये देख सकते हैं कि माशाल्लाह बर्ड्स हैप्पी हैं, क्योंकि आज बहुत ही प्यारा मौसम है, जिसकी वजह से जो है ना बर्ड्स आज खूब इंजॉय कर रहे हैं, फ्लाई कर रहे हैं। अभी इनका दाना भी चेंज करने वाला है, दाना भी डालना है इनको। और जैसे आप ये देखते हैं स्विंग्स, मैंने झूले लगाए हुए, इनके स्विंग्स कहते हैं इनको। ठीक है, तो ये मैंने जो है ना लगाए थे इनके लिए ताकि जो है ना अच्छे तरीके से इस पर इंजॉय कर सकें। ठीक है, तो इंशाल्लाह मैं कुछ अरसे के बाद, तकरीबन 2 से 3 मंथ के बाद एक नई कॉलोनी बनाने जा रहा हूँ, बड़ी कॉलोनी, जिसमें मैं 100 पेयर सेटअप का जो है ना बंदोबस्त करूँगा। ये तो अभी मेरे पास जस्ट 25 पेयर सेटअप है। तो वैसे तो मैंने 26 रखे हुए हैं, लेकिन एक पेयर जो है ना मैंने गिफ्ट कर देना है तो अपने फ्रेंड को। और ये 25 पेयर का सेटअप जो है ये जो है ना ऊपर शिफ्ट हो जाएगा। ठीक है, जहाँ जो मैं नई कॉलोनी बनाऊँगा उसके बाद जो है ना फिर इन्हीं बर्ड से मैं जो है ना ब्रीडिंग लूँगा ब्रीडिंग सीज़न में, और वो प्रोग्रेस भी आपके साथ शेयर की जाएगी। लेकिन फ़िलहाल अभी गर्मियों में जो है ना जस्ट आपके लिए छोटी सी वीडियो। तो आप लोग दोस्तों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों में शेयर करें, लाइक करें और क्वेश्चंस किया करें ताकि आपको इंफॉर्मेशन मिल सके बर्ड से रिलेटेड, बजिस पैरेट से रिलेटेड, इनकी ब्रीडिंग से रिलेटेड, इनके सॉफ्ट फूड से रिलेटेड, इनके सीड मिक्स से रिलेटेड। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही है। अल्लाह नेगेबान, अल्लाह हाफिज़।